दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। हम आपको भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसमें बिल्कुल ABC से चलेंगे, यानी एकदम स्टार्ट से। जैसे किसी राष्ट्र द्वारा लोक कल्याण के उद्देश्य से देश में उपलब्ध संसाधनों का नियोजित तरीके से उपयोग करते हुए अर्थ को केंद्र में रखकर बनाई गई व्यवस्था अर्थव्यवस्था कहलाती है। यानी अपने देश के लोक कल्याण यानी सभी के कल्याण के, सभी के भले के उद्देश्य से देश में उपलब्ध संसाधनों, जो भी संसाधन है, खनिज संसाधन, कोई भी संसाधन, उसको नियोजित तरीके से, नहीं एकदम सही तरीके से उपयोग करती हुई अर्थ को केंद्र में रखकर बनाई गई व्यवस्था को हम क्या कहते हैं? अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था के प्रकार क्या हैं? तो अर्थव्यवस्था के प्रकार देखो, सरकारी भूमिका के आधार पर 3 प्रकार की होती है: पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित। और विकास के आधार पर विकसित, विकासशील, अल्प विकसित। और वैश्विक संबंध के आधार पर होती है 2 प्रकार की, जैसे बंद और खुली। तो पहले देखते हैं अपन पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। तो इसमें सरकार की कोई आर्थिक भूमिका नहीं होती है, यानी इसमें सरकार कोई लेन देन या कोई पैसे की उसमें कोई भूमिका नहीं होती है। इसमें निजी क्षेत्र, बाजार की भूमिका प्रभावकारी होती है। इसमें जो भी प्राइवेट सेक्टर मार्केटिंग होती है उसी की भूमिका होती है। इसका एकमात्र उद्देश्य होता है लाभ कमाना। जैसे उदाहरण के तौर पर अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको, यहाँ इसको अपनाई जाती है। अब आती है समाजवादी अर्थव्यवस्था। इसमें उत्पादन, आपूर्ति और कीमत आदि का फैसला सरकार द्वारा लिया जाता है। जैसे कहाँ कितना उत्पादन हुआ, कितनी आपूर्ति, कहाँ कितनी आपूर्ति करनी है और इसकी क्या कीमत रखनी है, इसका सब फैसला टोटली गवर्नमेंट करती है। इसे ही केंद्रीकृत, नियोजित तथा नियंत्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। इसको कहाँ अपनाया ज़्यादातर? चीन, वियतनाम, उत्तर कोरिया। अब आती है मिश्रित अर्थव्यवस्था। इसके अंतर्गत निजी तथा सरकारी क्षेत्र साथ साथ चलते हैं। अर्थात अर्थव्यवस्था के बुनियादी निर्णय राज्य द्वारा या निजी क्षेत्र, प्राइवेट सेक्टर द्वारा लिए जाते हैं। दूसरे शब्दों में, जैसे इसमें पूंजीवादी या समाजवादी दोनों अर्थव्यवस्थाओं के गुण पाए जाते हैं। यानी जो पूंजीवादी अर्थ और समाजवादी अर्थव्यवस्था, यानी दोनों, इसीलिए इसको क्या कहते हैं? मिश्रित अर्थव्यवस्था। इसको अपने भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था ही अपनाई जाती है, और भारत के साथ साथ नॉर्वे, स्वीडन, मलेशिया, इंडोनेशिया आदि में। अब आती है विकसित अर्थव्यवस्था। वह अर्थव्यवस्था जो औद्योगिक विकास की उच्च अवस्था तक पहुंच चुकी है तथा जिसने अपने संसाधनों तथा संभावना का पूर्ण दोहन कर लिया हो। यानी वह अर्थव्यवस्था जो औद्योगिक, यानी फैक्ट्री वगैरह जितने भी उद्योग हैं, हर चीज़ से लेके उनका विकास की अवस्था तक पहुंच जाना, तथा जिसने अपने संसाधनों, जो भौतिक, प्राकृतिक जैसे भी संसाधन हैं, उनकी संभावना का पूर्ण, यानी जितनी भी संभावना हो सकी उतना उनका पूर्ण दोहन कर लिया और इन नए बाजारों की तलाश करती हैं। तो यह कैसी? विकसित अर्थव्यवस्था कहलाती हैं। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था की GDP में सेवा क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान होता है। अब आती है विकासशील अर्थव्यवस्था। ऐसी व्यवस्था जिसमें औद्योगिकरण प्रक्रिया अपेक्षाकृत देर से प्रारंभ हुई हो, यानी तथा अब तक ये अपने संसाधनों तथा संभावना का पूर्ण दोहन नहीं कर पाई हो। यानी ऐसी व्यवस्था जो उद्योग चालू तो हुए हैं लेकिन देर से, अब तक ये अपने संसाधनों, यानी जिनके पास जो भी संसाधन होते हैं प्राकृतिक वगैरह, उनका पूर्ण दोहन नहीं कर पाए हैं, विकासशील अर्थव्यवस्था कहलाती है। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था की GDP में कृषि क्षेत्र घट रहा होता है तथा सेवा व उद्योग क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा होता है। अब आते हैं अल्प विकसित अर्थव्यवस्था। तो वह अर्थव्यवस्था जो अभी अपने विकास के प्रारंभिक चरण में है, यानी उनने अभी विकास की ओर कदम ही रखा है, तथा जो अपने यहाँ उपलब्ध संसाधनों तथा विकास संभावना का दोहन नहीं कर पा रहे हैं। यानी जो भी उनके यहाँ संसाधन है, प्राकृतिक संसाधन है, कोई भी कह लो, तो उनका अभी तक उनने उपयोग नहीं कर पाया। उन्हें क्या कहते हैं? अल्प विकसित अर्थव्यवस्था। इसकी GDP में अभी भी प्राथमिक क्षेत्र यानी कृषि की भूमिका अहम होती है। अब आते हैं बंद अर्थव्यवस्था, यानी ऐसी अर्थव्यवस्था जो वैश्विक संबंधों के प्रति उदासीन है, यानी अर्थात जो आत्मनिर्भरता पर बल देती है।
यानी खुद करो खुद ही खाओ उसी पर, यानी खुद पर निर्भर हो जाओ। हुई वैश्विक संबंधों को हतोत्साहित करती है, यानी बंद अर्थव्यवस्था कहलाती है। यह संरक्षणवाद पर आधारित होती है। खुली अर्थव्यवस्था ऐसी अर्थव्यवस्था जो संरक्षणवाद के स्थान पर इस प्रतिस्पर्धा पर बल देती है तथा विश्व के अन्य देशों के साथ वस्तु, सेवा, पूंजी, निवेश तथा तकनीक के मुक्त प्रवाह को प्रोत्साहित करती है, खुली अर्थव्यवस्था कहलाती है। दोस्तों, भारत में भी खुली अर्थव्यवस्था अपनाई जाती है, यानी कोई भी अपने देश दूसरे देश के साथ व्यापार करे, वस्तु का, सेवा का या पूंजी या निवेश से तकनीक का आदान प्रदान करे, उसको हम क्या कहते हैं? खुली अर्थव्यवस्था। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, उसके साथ आइकन बेल का बटन दबाएं जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। जय हिंद।